أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين قال أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام الحمد لله المعروف من غير رؤية والخالق من غير منصبة خلق الخلائق بقدرته واستعبد الأرباب بعزته وساد العظماء بجوده صلوات پڑھے محمد وآل محمد ماہ مبارک رمضان کے آخری عشرے کے ایام میں اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ پروردگار عالم اس ماہ مبارک میں ہم نے جو بھی عبادات اعمال انجام دیے اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں انہیں قبول فرمائے اور جو کمی رہ گئی ہو جو کمیاں رہ گئی ہوں اس مبارک مہینے کے باقی ماندہ ایام میں ان کمیوں کو اپنے اندر سے دور کرنے کی اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ ماہ مبارک رمضان نزول قرآن کا مہینہ ہے اور اس نقطے کی طرف میں آپ کی خدمت میں اشارہ کر دوں کہ ماہ مبارک رمضان کے عمومی تصور کے برعکس اللہ تعالیٰ نے ماہ رمضان کا جو تعارف ہے وہ قرآن کے نزول سے کروایا ہے، روزوں سے نہیں کروایا۔ ایک عام مسلمان کو جب ماہ رمضان کا نام لیا جائے تو اس کے ذہن میں خود بخود روزے آتے ہیں پہلی چیز، لیکن اللہ نے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 185 میں 185 میں ماہ رمضان کا تعارف یہ فرما کے نہیں کروایا کہ رمضان وہ مہینہ ہے جس کے روزے فرض کیے گئے ہیں، بلکہ یہ فرمایا کہ رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا۔ اور پھر ساتھ ہی ایک اور اہم بات بھی فرما دی کہ یہ قرآن ہدل للناس، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدل للناس، رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا لوگوں کے لیے ہدایت کے طور پر۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ باقی سال تو یہ غفلت اپنی جگہ پر اس امت کی اکثریت کی، لیکن حتیٰ کہ ماہ مبارک رمضان میں بھی جب کہ اللہ تعالیٰ خود فرما رہا ہے کہ میں نے یہ قرآن لوگوں کی ہدایت کے لیے نازل کیا ہے، اس کے باوجود حتیٰ ماہ رمضان میں بھی جو قرآن مجید کی تلاوت کی جاتی ہے ان میں سے بھی اکثر لوگ قرآن مجید کو ہدایت کی نگاہ سے نہیں پڑھ رہے ہوتے۔ تو بہرحال اللہ تبارک و تعالی اس کتاب کے بارے میں جو اس امت کی غفلت ہے اور خطا ہے اسے دور کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ دوسری جو مناسبت ماہ مبارک رمضان میں بڑی مناسبت ہے اور عظیم مناسبت ہے وہ ضربت اور اس کے بعد شہادت مولا متقیان علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں اور جو مشاہدہ ہے اس کے نتیجے میں یہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح قرآن مجید کا ظاہری احترام اور قرآن مجید کی عظمت اور قرآن مجید کا تقدس مسلمانوں میں ہے، لیکن قرآن مجید کے بارے میں ان کا رویہ درست نہیں ہے، تو بالکل اسی طرح
का मामला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के बारे में भी है। अमीरुल मोमिनीन का ज़िक्र, उनकी मोहब्बत, उनकी अजमत, उनके फ़ज़ाइल, उनकी तारीफ़ें, इसका बहुत एहतमाम है। लेकिन जो रवैया होना चाहिए अमीरुल मोमिनीन की छोड़ी हुई मीरास के बारे में, उनके फरामीन के बारे में, उनकी हिदायत के बारे में, वो रवैया जैसे कुरान के बारे में ना होने के बराबर है। और उसी तरह अमीरुल मोमिनीन के बारे में भी मामला यही है। और वो जो अल्लाह के नबी से रिवायत मनकूल है कि अली और कुरान एक दूसरे से जुदा नहीं होंगे, तो हम ये देखते हैं कि मज़लूमियत में भी कुरान और अली एक दूसरे से जुदा नहीं है, कि इनका ज़ाहरी एहतराम तो दोनों का बहुत है, लेकिन इनकी बात पर कान धरने वाले लोग ये बहुत कम है, जिनकी ज़िंदगियों में अक्स कुरान दिखाई दे, तालीमात कुरान, और जिनकी ज़िंदगियों में अक्स तालीमात अमीरुल मोमिनीन दिखाई दे। तो हमने इन तीन ये लेक्चर्स हैं आज, कल और परसों कि जिसमें हम इसी टाइम पर 4 से 5 बजे इंशाल्लाह आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। तो इसके लिए हमने जिस एक खुतबे का नहजुल बलागा से ही इंतखाब किया, जो मेरे पास अभी नहजुल बलागा मौजूद है, ये मरकज़ अफकार इस्लामी वालों ने छापी है, इसमें इस खुतबे का नंबर 181 है, 181। लेकिन मुमकिन है कि बाज़ जगहों पर, बाज़ किताबों में इसका नंबर 183 हो, या हो सकता है कि इससे भी ज़्यादा फ़र्क कर सकता हो। लेकिन थोड़ा बहुत बाज़ औक़ात नंबरों का फ़र्क होता है, लेकिन होता आस पास ही है। तो जब मैं पढ़ूंगा तो आप इंशाल्लाह मुतवज्जे हो जाएंगे, अगर आपके पास मोबाइल में या वैसे नहजुल बलागा आपके सामने मौजूद है तो। इस खुतबे में जो इसके तीन गोया के हिस्से हैं, पहले हिस्से में अमीरुल मोमिनीन ने अल्लाह तबारक व तआला की हम्द फरमाई है, अल्लाह की अजमत बयान फरमाई है, और दूसरे हिस्से में कुरान करीम की अजमत और इसकी अहमियत, और वो बुनियादी तरीन किरदार जो कुरान का इस्लाम में है, उसकी अहमियत को बड़े वाज़ेह अल्फाज में बयान फरमाया। जो अपने मोबाइल वगैरह में देख रहे हैं, मैं उनके लिए बस ये स्टार्ट अज कर दूं, यहाँ से शुरू होता है, अल्हम्दुलिल्लाहिल मअरूफ मिन गैर रुयतिन वल खालिक मिन गैर मनसबतिन, यहाँ से ये खुतबा शुरू होता है। मैंने जैसे इब्तदा में भी इसकी तिलावत की, तो पहले हिस्से में अल्लाह ताला की हम्द है, दूसरे हिस्से में कुरान मजीद की अहमियत और अजमत का बयान है, और वो आप देखेंगे इंशाल्लाह कि किस कदर अजमत बयान फरमाई है और अहमियत बयान फरमाई है। और फिर उसके बाद तीसरे हिस्से में नसीहतें और रहनुमाइयाँ हैं मौला की, कि हमें क्या करना चाहिए और इस दुनिया की ज़िंदगी में गुजारते हुए हमारा रवैया और इस दुनिया के बारे में हमारी निगाह कैसी होनी चाहिए, और जन्नत और जहन्नम के बारे में हमारी आमादगी किस तरह की होनी चाहिए। सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। इस खुतबे को मैं इसकी अरबी के साथ आपकी खिदमत में तिलावत करूंगा, माना भी बयान करूंगा, कहीं कम वजाहत और जहां पर ज़रूरत महसूस ज़्यादा हुई वहां पर ज़्यादा वजाहत आपकी खिदमत में अर्ज़ करने की कोशिश करूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहिल मअरूफ मिन गैर रुयतिन, तमाम हम्द उस अल्लाह के लिए है, अल मारूफ, मारूफ अरबी में कहते हैं पहचाना गया, जाना पहचाना, कि जो पहचाना हुआ है, मिन गैर रुयतिन, बगैर इसके कि उसको देखा गया हो, अल्लाह की ज़ात को
किसी ने नहीं देखा और ना ही वो काबिल रोयत है इन आँखों से जो इंसानों के चेहरों पर लगी होती हैं। कुरान करीम ने फरमाया ला तुदरिकुहुल अबसार, आँखें उसका इदराक नहीं कर सकती। जो हमारे पास साइंस ने मालूमात पहुंचाई हैं उसके मुताबिक हम जानते हैं कि इंसानी आँख के देखने की बहुत सारी महदूदियतें हैं, लिमिटेशंस हैं। और मसलन इस आँख को देखने के लिए रोशनी चाहिए, रोशनी किसी चीज़ पर गिरे और उस पर गिर के आकर मुनअक़िस होकर हमारी आँखों पे गिरे तब हमें वो चीज़ दिखाई देती है। अगर रोशनी ना हो तो हमें चीज़ दिखाई नहीं देती। तो बहुत सारी महदूदियतें हैं हमारे सुनने के मामले में भी और हमारे देखने के मामले में भी। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह ताला को ये आँखें उसकी ज़ात का इदराक नहीं कर सकती। तो यहाँ भी मौला उसी कुरानी मतलब की तरफ इशारा फरमा रहे हैं कि वो पहचाना हुआ है लेकिन देख कर नहीं पहचाना गया कि आँखों से देखा गया हो। तो फिर कैसे पहचाना गया, जैसे कि अगले जुमले में इशारा आ जाएगा, अपनी मखलूकात से। उसकी मखलूकात उसके इल्म की तरफ भी इशारा करती हैं, उसकी कुदरत की तरफ भी इशारा करती हैं, उसके बाइख्तियार होने की तरफ भी इशारा करती हैं। और इसी तरह दीगर सिफात अल्लाह की जिस भी मखलूक को इंसान और ख़ास तौर पे अपने आप को ज़रा संजीदगी से उसका मुशाहिदा करे तो इंसान की अक्ल हैरत ज़दा रह जाती है कि ये मखलूकात किस कदर बारीक बीनी के साथ और किस कदर पेचीदा निज़ामों पर मुश्तमिल ये बनाई गई हैं। बस अल्हम्दुलिल्लाहिल मारूफ मिन गैर रुयतिन, दूसरा जुमला वल खालिक, और वो अल्लाह तमाम हम्द उस अल्लाह के लिए जो खालिक है मिन गैर मनसबतिन, बगैर किसी किस्म की थकावट का एहसास किए। हम जब काम करते हैं ताकतवर से ताकतवर, हम इंसान को फ़र्ज़ कर लें, किसी जानवर को फ़र्ज़ कर लें जो बहुत ताकतवर हो, जब भी वो कोई काम करता है थकावट का एहसास करता है, थक जाता है। तो अल्लाह की इस कायनात के खालिक की हम्द करते हुए मौला फरमा रहे हैं। और ये भी मौला ने फिर कुरान मजीद ही से लिया है, मिन गैर मनसबतिन, खालिक है लेकिन ऐसा खालिक के जिस पर कोई थकावट तारी नहीं होती जर्रा बराबर भी। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है अवलम यरौ अन अल्लाह अल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्द वलम यअया बिखलकिहिन्न, क्या इन्होंने गौर नहीं किया कि वो अल्लाह के जिसने आसमानों और ज़मीन को खल्क किया वलम यअया और नहीं थका। या कुरान फरमाते हैं वलकद खलकना समावाति वल अर्द वमा बैनहुमा फी सित्तति अय्यामिन वमा मस्सना मिन लुगूब, हमने सात दिनों में सात मराहिल में सात स्टेजेस में आसमानों और ज़मीन को खल्क किया और हमें किसी किस्म की थकावट महसूस नहीं हुई। ये बात समझाने का अंदाज है। असल अल्लाह की ज़ात हर ऐब से पाक है और थक जाना भी एक कमी है, एक ऐब है, एक ज़ाफ और कमज़ोरी की अलामत। तो बस उसी कुरान मजीद के मतलब को मौला यहाँ पर बयान फरमा रहे हैं वल खालिक मिन गैर मनसबा, और तमाम हम्द उस खालिक उस अल्लाह के लिए कि जो ऐसा खालिक है जिसको थकावट आरिज नहीं होती। खलक़ल खलाइक़ बिकुदरते,
उसने खल्क किया, खलाइक यानी मखलूकात, खिलकत की जमा खलाइक है, उसने मखलूकात को खल्क किया बेकुदरत अपनी कुदरत के साथ। वस्तअबद अल अरबाबा बेइज्जत और इस्तअबदा अपने अब्द बना लिया, अपने गुलाम बना लिया, अपने ताबे फरमान बना लिया, किसको? अल अरबाब। अरबाब जमा है रब की। लफ्ज़ रब का इस्तेमाल अरबी ज़ुबान में अल्लाह और गैरुल्लाह दोनों के लिए होता है, लेकिन उर्दू ज़ुबान में हमारे जहन इस इस्तेमाल से आशना नहीं है, जिसकी वजह से बाज़ औक़ात अल्लाह के किसी बरगुजीदा बंदे को जब रब कहा जाता है तो आम जो सामने बैठे होते हैं वो अल्लाह के साथ मिलाना शुरू कर देते हैं उनके दिमाग उसको, क्योंकि हमारी ज़ुबान अरबी नहीं है और रब के लफ्ज़ का इस्तेमाल हमने बचपन से अल्लाह ही के बारे में सुना हुआ है। लेकिन अरबी ज़ुबान में रब का इस्तेमाल अल्लाह और गैरुल्लाह दोनों के लिए, तो अरबी ज़ुबान में जो गैरुल्लाह के लिए रब का इस्तेमाल है ये किसी चीज़ का मालिक, जो उस चीज़ का ख्याल रखने का, उसका इंतज़ाम संभालने का, चलाने का जिम्मेदार है। रब्बुल बैत, रब्बुल बैत, अगर बैत से मुराद बैतुल्ला हो तो रब्बुल बैत अल्लाह है, लेकिन अगर बैत से मुराद एक आम सा घर हो, जैसे हम में से हर एक का घर है, तो जो उस घर का इंचार्ज होता है, जो उस घर का बड़ा होता है, जिसके जिम्मे उस घर को चलाना होता है, अरब उसको भी रब्बुल बैत कहते हैं। लेकिन अरब जब बैतुल्लाह को बैत कह रहे होते हैं और एक आम घर को बैत कह रहे होते हैं तो उनके जहन में कोई शुबा भी नहीं आता कि वो रब्बुल बैत और ये रब्बुल बैत आपस में इनकी कोई मुकाबला या कोई मुवाजना है। ये उर्दू वालों को मुश्किल पेश आती है अगर वजाहत ना की जाए तो। रब्बुल फरस, घोड़े का मालिक, जिसे घोड़े को चारे का बंदोबस्त करना है, उसको पालना है, उसकी ज़रूरियात का ख्याल रखना है, उसको रब्बुल फरस कहते हैं। तो अरबी ज़ुबान में ये इस्तेमाल कॉमन है। तो ये रब्बुल अरबाब से माना क्या है? वस्तअबदल अरबाब, वो तमाम लोग छोटी सतह पर हो या बड़ी सतह पर जो मालिक है चीज़ों के बने होते हैं, जैसे बादशाह होते हैं, जैसे बड़े बड़े साहिबान इक्तदार होते हैं, तो मौला फरमा रहे तमाम हम्द सल्ला के लिए जिसने इन तमाम अरबाब को अपनी कुदरत से, अपनी इज्जत से, इसने अल्लाह ताला ने इनको अपना ताबे फरमान किया हुआ, यानी जब तक अल्लाह ने मोहलत दी है तब तक ये अपने काम करते हैं, अपने हुक्म चलाते हैं, बड़े बड़े मारके सर करते हैं, लेकिन जैसे ही अल्लाह का हुक्म आ जाता है फिर दूसरी सांस लेने की भी इनको इजाज़त नहीं दी जाती। वस्तअबदल अरबाब, अरबाब को, मालिकों को, बादशाहों को, यहाँ पर किबला मुफ्ती जाफ़र हुसैन रिजवानुल्लाह ताला अलैह ने जो तर्जुमा फरमाया है, अरबाब का वो है फरमा रवाओं, फरमा रवा यानी जो हुक्म चलाता है, जो बादशाह होता है जिसका हुक्म चलता है, और अपनी इज्जत और जलालत के जरिए फरमा रवाओं से इताअत और बंदगी ली। जब वो कहे कि तुमने झुकना है तो फिर किसी की मजाल नहीं है कि वो ना झुके। आपको पता है जब आखिरी वक्त तक फिरौन अपने आप को धोखा देता रहा, लेकिन जब बिल्कुल लश्कर भी गर्क हो गया और ख़ुद भी गर्क हो के मरने लगा, जब बिल्कुल बेचारा हो गया, यानी अल्लाह ने उसकी अकड़ निकाल दी, तो फिर कहता है कि मैं तौबा करता हूँ और मैं मूसा के रब पर ईमान लाता हूँ, लेकिन अल्लाह ने फिर उसकी तौबा कबूल नहीं की। तो ये जब अल्लाह की कुदरत सामने आती है उसकी तरफ मौला इशारा फरमा रहे कि बड़े से बड़ा फरमा रवा वो अल्लाह की इज्जत के आगे ताबे फरमान है। हम कुरान के दुरूस में यहाँ बता चुके हैं अरबी ज़ुबान में इज्जत का माना असल में है सख्ती। इज्जत किसी चीज़ की ऐसी सख्ती को कहा जाता है
कि जिसको तोड़ा ना जा सके, जिसे नर्म ना किया जा सके, जिसे झुकाया ना जा सके। इसलिए अल्लाह के सिफाती नामों में से एक नाम अल अजीज है, अल अजीज उल जब्बार उल मुतकब्बिर। अल अजीज, अजीज का माना क्या है? जिसे कोई शिकस्त ना दे सके, जिस पर किसी का जोर ना चल सके, जिसे कोई मजबूर ना कर सके। तो असल माना सख्ती है इज्जत का, ऐसी सख्ती जिसके आगे सब नरम पड़ जाए, सब कमजोर पड़ जाए। असल में इज्जत का माना अरबी जुबान में ये है। और इसका बरक्स जिल्लत है। अब यहां से आप समझ लें, जिल्लत यानी बेचारगी, कोई जोर ना होना। लिहाजा जो मौला अमीरुल मोमिनीन से मुनाजात मनकूल की जाती है, उनमें से एक ही है, मौला या मौला, ए मेरे मौला, ए मेरे मौला। अंतल अजीज व अन जलील, तू अजीज है और मैं जलील हूं। ये जलील से उर्दू वाला एक माना लेते हैं, वो और माना है, वो नेगेटिव माना है। अरबी में जलील का माना क्या है? जो बेचारा हो, जिसका बस ही कोई ना चलता हो। तो मौला अल्लाह ताला से खिताब करके फरमा रहे हैं कि तू अजीज है, अंतल अजीज, तेरे पास सारी ताकत है, तू हर चीज का इख्तियार रखता है, और तेरे सामने वो अन जलील, मैं बेचारा हूं, लाचार हूं, मेरे पास कोई कुदरत नहीं है, मेरे पास कोई ताकत नहीं है। किसके मुकाबले में? अल्लाह के मुकाबले में, अजीज के मुकाबले में। वहल यरहमुज़्ज़लील इल्ला अल-अज़ीज़, तो कौन फिर रहम करेगा इस बेचारे पर, इस आजिज पर, सिवाय उसके के जो अजीज है, सारी कुदरत और ताकत रखने वाला। तो बस इज्जत इस माना में, सख्ती के माना, नाकाबिले शिकस्त होने के माना में। एक लफ्ज उर्दू में हम बोलते हैं, फारसी में जबरदस्त, जिसका हाथ हमेशा ऊपर रहता है, जिसका होल्ड रहता है। तो ये माना है इज्जत का, और इसी से जो सिफत बनती है वो अजीज है। तो अल्लाह ने अपनी इज्जत से, अब आप इसको इंशाल्लाह सही समझेंगे, अपनी इज्जत से तमाम फरमा रवाओं को अपना ताबे फरमान कर दिया, उसकी हमद। वसाद अल उदमा अब जूद, और अपने जूद से इंसान की, किन इंसानों को अजीम समझा जाता है? जो अजीम काम करते हो, ऐसे काम करते हो जिनको देख के बाकी इंसान उनकी अजमत के कायल हो जाए। उनमें से एक बड़ी सिफत जो है वो अता करना है, सखावत है। जो इंसान सखी होते हैं, लोगों को अता करने वाले होते हैं, लोग उनकी बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, उनके दिलों में अजमत होती है। अपने मुआशरे में आप अपने आसपास देखें, कोई भी ऐसा बंदा जो मसलन गरीबों की, ज़रूरतमंदों की बहुत हेल्प करता हो, अल्लाह की राह में बहुत खर्च करता हो, तो आहिस्ता आहिस्ता फिर वो ना भी बताना चाहे तो अल्लाह लोगों को बता देता है कि ये ऐसा है, तो लोगों के दिलों में उसकी एक रिस्पेक्ट पैदा हो जाती है उस जूद की वजह से, उस अता की वजह से। ये जूद करने वाले को अरबी जुबान में जवाद कहते हैं। हमारे आइम्मा में से एक इमाम का ये लकब है, इमाम जवाद अलैहिस्सलाम। तो जूद से, तो अल्लाह ताला के बारे में मौला फरमा रहे हैं वसाद अल उज़मा, और जितने भी अजीम लोग हैं, जितनी भी अजीम हस्तियां हैं, सबका सरदार है बेजूद ही, अपनी अता की वजह से, अपने जूद की वजह से। इसलिए कि जो दूसरों को आमतौर पे हम देखते हैं, जो दूसरों को दे रहे होते हैं, उनको भी देने वाला वो अल्लाह है। तो सब सब अजमतों वाले लोगों का सरदार है और सबसे आगे है। सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। वहुवल्लज़ी अस्कनत दुनिया खल्कहु। अब यहां से मौला अल्लाह की हम बयान करने के बाद इसी को जोड़ रहे हैं और हमें इस दुनिया की और हमारी दास्तान की तरफ ला रहे हैं। वहुवल्लज़ी, और वही है जिसने, अस्कनत दुनिया खल्कहु,
जिसने अपनी मखलूक को दुनिया में साकिन किया। ये साकिन वही वाल जो एड्रेस लिखते हुए बाज़ुका लिखते हैं या फॉर्म फिल करते हुए, सकना लाहौर, सकना फलान, ठीक है ना, ये वो है, यानी उनको क़याम पज़ीर किया। दुनिया में जब मखलूक को अल्लाह ताला ने अपनी भेज दिया तो ऐसे ही नहीं छोड़ दिया, उसके जो लुत्फ का तकाजा था वो यही था कि ऐसे ही ना छोड़ दे। आपको इल्म होगा, मैं तकरार कर दूं, ये जो लफ्ज है ना रब, इसका असल माना है ये, रब हकीकत में उसे कहते हैं कि जिस चीज का वो रब होता है उसकी हर चीज का ख्याल रखे, फराहम करे उसको। और इस एतबार से अगर देखें तो अल्लाह के सिवा कोई रब हो ही नहीं सकता। नफकत इंसान, हैवानात, समुंदर पानी में रहने वाले, खुश्की पे रहने वाले, हवा में उड़ने वाले पौधे, दरख्त की जो जरूरत है इसे रब कहते हैं। किसी भी मखलूक की इब्तदा से लेकर वो कहाँ तक ग्रोथ कर सकती है, रुश्त कर सकती है, नमूव कर सकती है, कहाँ तक बढ़ सकती है, किस कमाल तक पहुंच सकती है, तो रब जानता है कि मैंने इसके अंदर क्या सलाहियत रखती है, ये कहाँ तक जा सकता है। अब वहां तक पहुंचने के लिए जाहिर है कि उस मखलूक को बहुत सारी चीजों की जरूरत है। इंसानी जिस्म जो है इससे बढ़ने के लिए गिजा की जरूरत है, तो रब ने गिजा रखी हुई है इसी दुनिया में जहां उसे भेजा है। इस जिस्म के अंदर जो रूह है उसे बढ़ने के लिए हिदायत की जरूरत है, रहनुमाई की जरूरत है, तो उसकी तरफ यहां पर मौला इशारा फरमाया कि उस रब ने इसका भी बड़ा एहतमाम किया है। जिस मखलूक को, और वो दो हैं, जिन और इंस, जिन्नात और इंसान, ये दो मखलूकात हैं कि जिनका कुरान मजीद ने जिक्र किया और मौला भी इस खुतबे की रिवायत के मुताबिक यहां इन्हीं दोनों का जिक्र फरमाते हुए कह रहे हैं कि इनकी हिदायत का अल्लाह ने क्या एहतमाम किया कि जब मखलूकात को दुनिया में भेज दिया, वबअसा इलल जिन्न वल इंस रसूला, तो उसने जिन्नों और इंसानों की तरफ अपने रसूल मबऊस फरमाए, भेजे। बेसत रसूल का मबऊस होना, बासा का लफ्जी मतलब होता है किसी चीज में अचानक, पहले हरकत ना हो, अचानक हरकत में आ जाए, बेहिस्सो हरकत हो, अचानक हरकत में आ जाए, उठान किसी चीज में आ जाए, भड़क पड़े कोई चीज, मुर्दा उठ के जिंदा होके खड़ा हो जाए, तो इस उठने के मानों में, उठान के मानों में बेसत। अल्लाह ने इस लफ्ज को इस्तेमाल किया नबियों को भेजने के लिए, इसलिए कि नबी भी जब आता है तो मुर्दों को जिंदा करता है। कौन से मुर्दे? वो मुर्दे नहीं जो हजरत ईसा का मौजदा जिंदा करने वाले, यानी गुमराही के एतबार से मुर्दा, इंसानी अकदार के एतबार से मुर्दा इंसान और वो मुआशरा जिसमें ऐसे इंसान रहते हैं, तो उस मुआशरे को नई जिंदगी देता है। इसलिए अल्लाह ने लफ्ज बासा इस्तेमाल किया। बासा का उर्दू तर्जमा करना मुश्किल है, मगर ये कि पूरी वजाहत की जाए उसकी, तो अल्लाह ने मबऊस फरमाया इलल जिन्न वल इंस, जिन्नों और इंसानों की तरफ, रुसुलहु अपने रसूलों को। किस लिए भेजा रसूलों को? अंबिया का असल काम क्या है? आप ये इन अल्फाज में बेहतरीन ताबीरात के साथ तवज्जो फरमाएं, लियक्षिफु, ताकि नबी पर्दा उठा दे। किससे पर्दा उठाएं? लहुम, जिन्नों और इंसानों के लिए अंबिया आकर पर्दा उठा दे, अन गिताएहा, जो इस दुनिया की हकीकत पर पड़ा हुआ है और वो नहीं देख रहे उसको। दुनिया की हकीकत पर पड़ा हुआ जो पर्दा है वो बहुत ही अट्रैक्टिव है, बहुत ही जज्जाब है, बहुत ही खूबसूरत है,
इंसान को मसहूर कर देता है, मस्त कर देता है, अपने अंदर खींच लेता है। इतना खूबसूरत प्रिंट है दुनिया जिस पर्दे में छुपी हुई है, इतनी अच्छी लगती है, इतनी भली लगती है। तो अल्लाह ने नबी भेजे ताकि उसकी मखलूक को पर्दा उठाकर दुनिया की असल हकीकत दिखा दे कि पर्दे के पीछे इतनी भयानक और खौफनाक चीज है अगर तुमने इसकी हकीकत को ना समझा। और इसके जाहिर के हुस्न पर फरेफ्ता हो गए और इसके आशिक इश्क में तुमने जिंदगी बिता दी तो ये बड़ी भयानक है, बड़ी खौफनाक है। ले यक्षिफू लहुम अन गिताएहा, ताकि वो अंबिया आकर, रसूल आकर इन इनके लिए यानी जिन्नो इंस के लिए दुनिया के पर्दे को चाक कर दें, दुनिया को बेनकाब कर दें, इंसानों को जिन्नों को दिखा दें। वली युहद्दिरूहुम मिन ज़र्राइहा, और ताकि दुनिया के की जरर रसानियों से इंसानों को खबरदार कर दें कि ये बहुत ही जानलेवा तरीके से डसती है अपने आशिकों को और तबाह कर देती है, वफा नहीं करती। दुनिया के ज़र्राइहा, ज़र्रा ज़रर से है, दुनिया की ज़रर रसानियों से लियुहद्दिरू, ताकि खबरदार करें। वलियद्रिबू लहुम अम्सालहा, और ताकि वो इंसानों और जिन्नों के सामने दुनिया की मिसालें बयान करें, मिसालें दे दे के समझाएं कि दुनिया क्या करती। तुमसे पहले एक रिवायत है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में कि एक दफ़ा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के सामने दुनिया को पेश किया गया कि जो बड़ी खूबसूरत और बड़ी बनी संवरी हुई दुल्हन की शक्ल में थी, इंतहाई खूबसूरत और जैसे दुल्हन तैयार होती है। तो हज़रत ईसा ने उससे सवाल किया, ये मुराद है मिसालें देने से, हज़रत ईसा ने उससे सवाल किया कि तू कौन है? तो उसने कहा कि मैं दुनिया हूँ। तो हज़रत ईसा ने फरमाया कि तू इस तरह बनी संवरी हुई है, तो इस तरह खूबसूरत बनी हुई है, तो क्या इरादा है तेरा? तो उसने कहा शादी करने लगी हूँ, मैं दुल्हन हूँ, अपने एक आशिक से शादी करने लगी हूँ। तो हज़रत ईसा ने उससे पूछा कि तो ये तेरी पहली शादी है? तो उसने कहा नहीं, पहली नहीं है। कितनी शादी है? उसने कहा मुझे याद ही नहीं है, मेरे तो बेशुमार आशिक हैं, मैंने उनसे शादियाँ की हैं। तो हज़रत ईसा ने सवाल किया कि फिर उनको तूने छोड़ दिया? तो कहती नहीं मैंने छोड़ा नहीं, मैंने उनको मार डाला, छोड़ा नहीं बल्कि मैंने उन्हें कत्ल कर दिया। तो ये बात सुन के हज़रत ईसा ने कहा तो इतने ज़्यादा अपने जैसे आशिक कत्ल हुए देखकर ये जो अब तेरे साथ शादी करने को तैयार है इसने कोई इबरत नहीं ली कि तूने न पिछलों के साथ कोई वफा की है और ना तूने इसके साथ कोई करनी? तो मौला फरमा रहे हैं ताकि अंबिया और रसूल क्या करें, मिसालें दें आकर दुनिया की, इनको दुनिया क्या करती है। आपको पता है मौला की अपनी वसीयत में है, कल तक मैं तुम्हारे दरमियान था, आज तुम्हारे लिए इबरत हूँ, बिस्तर पे पड़ा हूँ, सर में मेरे ऐसा ज़ख्म लग गया है कि जिसकी वजह से मैं अब जिंदा नहीं रहूँगा, जबकि कल तक तुम्हारे दरमियान चलता फिरता था। तो इस तरीके से या उस तरीके से तुम्हारे साथ भी यही होने वाला है, दुनिया है ही यही। तो सबसे ज्यादा समझदार वो है जो दुनिया की हकीकत को देख ले, यानी अपने अंदर हजम कर ले कि दुनिया असल में यही है। तो इसके अलावा इंसान के दुनिया के साथ इश्क में कमी नहीं आ सकती। कभी इंसान
बड़ी दुआएं मांग के इबादत करके मस्जिद से बड़ी मार्फत से निकलता है, आगे से ऐसी नए मॉडल की गाड़ी गुजरती है, अल्लाह भूल जाता है गाड़ी के पीछे, कहते यार क्या ज़बरदस्त गाड़ी है, सारी की सारी उड़ जाती है और पीछे कह रह जाता है यार क्या गाड़ी है ज़बरदस्त। ठीक है, ऐसे हो जाता है। तो दुनिया बहुत ख़तरनाक है, लेकिन अंबिया का काम क्या था कि जहां इंसान की आंख जाहिर पे पड़ रही है, उस जाहिर के पर्दे को उठाकर उसके पीछे जो नतीजा है वो भी दिखाएं लोगों को। ये नबियों का काम था और ये अल्लाह का अल्लाह ने लुत्फ किया ताकि उनको बता दे कि ये दुनिया जो है ये तुम्हारी आजमाइश के लिए है, ये खूबसूरत बनाई इसलिए गई है ताकि आजमाइश तो तभी होगी ना जब तुम्हारा दिल करे, दिल ही ना कर रहा हो तो आजमाइश कैसी। وَلِيَضْرِبُوا لَهُمْ أَمْثَالَهَا ताकि दुनिया की मिसालें उन्हें बयान करें। मुफ्ती साहब मरहूम ने ब्रैकेट्स में लिखा है इसकी बेवफाई की मिसालें लोगों को बयान करें। وَلِيُبَصِّرُوهُمْ عُيُوبَهَا और दुनिया के जो हुस्न पर मरे जा रहे हैं उस दुनिया के ऐब उन्हें दिखाएं। यानी नबी क्या करें, दुनिया के ऐब दिखाएं, जो इंसान जिसकी तरफ तवज्जो नहीं करते और दुनिया के हुस्न की तरफ ही तवज्जो करते रहते हैं। फर्ज करें कोई शादी करने के लिए कोई किसी मर्द को कोई खातून पसंद आ जाए, या फर्ज करें कि खातून को भी मर्द बहुत पसंद आ जाए, जब बहुत एक दूसरे से ज़ाहरी मोहब्बत हो जाए तो ख़ास तौर पे जो यानी वो शादी से पहले का मरला होता है, बहुत ही ज़्यादा एक दूसरे से अटैचमेंट हो जाए, फिर कोई आके उसके सामने कहे ना कि उसमें ये वाली ख़राबी है, इंसान का दिल कबूल ही नहीं करता उसको, बल्कि जो ख़राबी बयान कर रहा होता है वो बुरा लगता है। इसीलिए दुनिया के जो ढीठ आशिक थे उनको नबी बुरे लगते थे कि तू हमारी माशूक की बुराई करता है, तू हमें चाहता है कि हम छोड़ दें इसको, तू बुरा है, तू पागल है, उनकी जान के दुश्मन हो जाते थे। जिससे हमें इश्क है तू आके उसके ऐब बयान कर रहे, तू कह रहे ये ना करो ये ना करो ये ना करो। तो इंसान को जिससे भी मोहब्बत होती है उसकी बुराई नहीं सुनना चाहता। हाँ कोई तारीफ करे, झूठी भी तारीफ करे, कहता है बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है, ऐसा ही है, कम है। लिहाजा आप शायरों को देखेंगे जब अपने महबूब की तारीफ करते हैं, कभी चांद कभी सितारे कभी पता नहीं जुल्फों से रात कर देते हैं और पता नहीं पेशानी से दिन निकाल देते हैं, मुबालगे करते हैं। तो नबियों का काम क्या है, इंसान जो दुनिया के जाहिर को देख के उसका आशिक है तो नबी आके दुनिया के ऐब दिखाते हैं। कहते हैं तो शक्ल पे सिर्फ मत जा, बहुत बद अखलाक औरत है, जब तेरे साथ लड़ेगी लिहाया ही नहीं करेगी कि तूने इसकी कितनी खिदमत की और तूने कितने गिफ्ट दिए और कितने तू कमाइयां करके ला के देता रहे, ये बिल्कुल तेरा लिहाज ही नहीं करेगी, ऐसे किसी दूसरे की तरफ चली जाएगी जैसे कभी तेरे साथ इसका ताल्लुक ही नहीं था। लेकिन ये तो आशिक है, इसको गुस्सा आता है, क्यों तू मेरे माशूक की मेरे महबूब की बुराई कर रहा है। तो आप समझे नबी क्यों बुरे लगते थे। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है वह कम अरसलना मिन नबीयिन फिल अव्वलीन, किस कदर ज्यादा हमने नबी भेजे हैं पहलों में, कितनी बड़ी तादाद में नबी भेजे हैं। वमा यातीहिम मिन नबीयिन इल्ला कानू बिही यस्तहज़िऊन, और कोई नबी इनके पास नहीं आता था मगर ये कि उसका मजाक उड़ाते थे कि इतनी खूबसूरत दुनिया के ये कीड़े निकाल रहे, इसमें प्रॉब्लम है, यह हमें दुनिया से दूर करना चाहता है। और यहां पे ये भी याद रखें जो अहम बात है, बाज़ुकात मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है, गलत फहमी जाती है कि दुनिया की मोहब्बत से बचने से मुराद दुनिया तर्क करना नहीं है, रहबानियत नहीं है, जाके किसी बियाबान में बैठ जाना, किसी सहरा में कुटिया लगा के खानका बना के बैठ जाना
और अल्लाह अल्लाह करना ये इस्लाम की तालीमात नहीं है। आप थोड़े दिनों के लिए अपनी तरबियत के लिए कुछ अलग से मुराकबे के लिए कर लेना ये एक अलग बात है, लेकिन परमानेंट हम दुनिया हमने तर्क कर दी है। ये रहबानियत मसीहियत में भी घड़ी गई थी, वहाँ भी अल्लाह की तालीम नहीं है। कुरान में ने बताया हुआ सूरतुल अदीद में व रहबानियत इब्तदाउहा, और रहबानियत के जो इनकी बिदअत थी इन्होंने खुद घड़ी थी। मा कतबनाहा अलैहिम, हमने हज़रत ईसा से नहीं कहा था कि अपने पैरोकारों को रहबानियत की जाके तालीम दो। दीन तो चाहता है कि मुआशरे के मतन में रहते हुए अपनी जिम्मेदारियों को यहाँ पे अंदर रहकर अदा किया जाए, ना कि बंदा कहे यहाँ बहुत बुराई है हम दूर जाते हैं ना वहाँ पर गंदगी होगी तो ना हमारे साथ लगेगी, ये इस्लाम की तालीम नहीं है। तो दुनिया से मोहब्बत छुड़वानी है, लेकिन दुनिया को इस्तेमाल करना यही तो वो तरीका है जिससे इंसान अपनी आखिरत के लिए एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। देखें मिसाल दे रहा हूं, अल्लाह ताला कुरान मजीद में बहुत ज्यादा कसरत से फरमाता है अल्लाह की राह में खर्च करो, तो ये खर्च कौन करेगा? जाहिर है जिसके पास है वही खर्च करेगा ना। अब है किसके पास, या तो मसलन पैदा किसी ऐसे घर में हो गया जहाँ पर उसको बड़ी जायदाद वगैरह ये मिल गई, और फिर या फिर ये कि वो मेहनत करे, काम करे, तिजारत करे, नौकरी करे, मेहनत करे और हलाल जरिए से कमाए, कमाएगा नहीं तो खर्चेगा कहां पर? तो अल्लाह के अहकाम की इताअत के लिए अल्लाह जो काम होते देखना चाहता है उन कामों को करने के लिए इंसान माल तलब करे, ये ऐन इबादत है। लेकिन यही माल तलब करे बराए माल, माल की मोहब्बत में जिसमें अल्लाह का अमल दखल ना हो, तो फिर इस दुनिया के ऐब दिखाएं, इस दुनिया के ऐब दिखाएं अंबिया ने, वरना तो अंबिया ने कहा है हलाल रिज के लिए मेहनत करने वाला अल्लाह की राह में मुजाहिद की तरह। आप रिवायत सुनते हैं, अल्लाह के नबी से रिवायत है, अपने असाब के साथ जा रहे थे तो एक लोहार था या लकड़हारा था, बहरहाल वो सख्त धूप में मेहनत कर रहा था और उसका पसीना बह रहा था और उसके वो उसके काम की नौयत ऐसी थी कि उसका हाथ बड़ा सख्त और खुरदरा हो गया था। तो अल्लाह के नबी ने उसका हाथ पकड़ा और अपने साथियों को दिखा के कहा कि अल्लाह को इस हाथ से मोहब्बत है, क्योंकि ये अपने हलाल रिज्क के लिए मेहनत कर रहा है। तो ये बातें बताती हैं कि तर्क दुनिया इस्लाम में नहीं है, लेकिन दुनिया के इश्क को दिलों से निकालना ये अंबिया का काम था कि इस पे आशिक मत हो जाना, इसे इस्तेमाल करो, इससे काम लो और अल्लाह की रजा कमाओ इसके जरिए, ना कि इसके इश्क में पागल हो के फिर जो ये कहे वो करते फिरो, हराम और हलाल की तमीज़ भूल जाओ, फिर जो ये इशारा करे उधर तुम दौड़े जाओ और जिधर रब ने कहा हो उधर जाना तुम्हें भूल जाए। तो इन दो चीज़ों में हमेशा डिफरेंस और फ़र्क हमें जहन में रहना चाहिए कि ये जो दुनिया की मजम्मत आई है कुरान में या रिवायात में, ये मजम्मत इसलिए नहीं है कि बंदा दुनिया छोड़ के साइड पे बैठ जाए, ना, बल्कि इस दुनिया की मोहब्बत में अपनी ज़िंदगी के असल मकसद को ना भूल जाए, ये ना भूल जाए कि अगर मैं दुनिया को दुनिया के लिए कमा रहा हूँ तो फिर अंबिया ने उसे याद कराया कि तू जितनी भी कमा ले तुझे अचानक छोड़नी पड़ेगी और तेरे पास जितना कुछ होगा वो ज़र्रा बराबर भी रुकावट नहीं बन सकेगा कि इसके पास ज़्यादा, इसका बैंक बैलेंस ज़्यादा है तो इसको आधा घंटा मजीद मोहलत दे दो, इसका बैंक बैलेंस कम है इसको 15 मिनट दे दो, इसके पास है ही कोई नहीं इसकी जान फौरन निकाल लो, किसी को कोई इस मामले में एक्सेप्शन या छूट या प्रायोरिटी किसी को नहीं दी जाएगी। तो दुनिया का असल चेहरा ये है कि इससे तुम्हें छोड़ना है, बगैर बताए छोड़ेगी, बगैर तैयार किए तुम्हें छोड़ देगी, लिहाजा इससे मोहब्बत करो ही नहीं। जब मौत के नाम से हमें क्यों तकलीफ होती है भला, मोहब्बत की वजह से होती है, वरना हम तो करबला वाले हैं, हम कहते हैं वो शहद से मीठी वाली बातें सुनते हैं हम, लेकिन अगर वो शहद से मीठी अगर हमें कोई सामने ला के दिखा दे तो हम कहते हैं कि तौबा तौबा ना आए।
ठीक है, चूंकि बातों के एतबार से शायद से मीठी हो, लेकिन हकीकत में ये कैफियत कब होती है? जब हुब दुनिया इंसान के दिल से निकल जाए, हुब दुनिया इंसान के दिल से निकल जाए। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। वली यहजुमू अलैहिम बिमुतबरिन मिन तसर्रुफ मसाहिहा व असकामिहा। और ताकि अंबिया क्या करें, दुनिया में जो सेहत की हालत होती है और बीमारियों की हालत होती है, कैसे एकदम अच्छा भला बंदा बैठे बैठे बिस्तर पे लेट जाता है। हम ऐसे अफराद को जानते हैं कि नौजवान है बिल्कुल, एक थोड़े बहुत झटके की वजह से पूरा निचला धड़ जो है वो बेहस हो गया, यानी हरकत ही नहीं उसमें। बिल्कुल फिट है वैसे, बिल्कुल सही, लेकिन बड़े बड़े इलाज करवाए, बड़ी बड़ी कोशिश की, पाकिस्तान बाहर इंग्लैंड जा रहे हैं फलान, लेकिन नहीं हो सका। तो ये चीज़ें अंबिया बताएं लोगों को कि ये तो ऐसी चुटकी में जाती है, अगर सेहत चली जाए तो ये सारी लज्जतें, मज़ेदार मज़ेदार खाने, तो तुम फिर इंजेक्शनों पे आ जाओगे और गोलियों पे आ जाओगे और तुम्हें भूख ही नहीं लगा करेगी, मिसाल के तौर पर। और इसकी सेहत और बीमारी के तगैयुरात से एकदम उन्हें पूरी पूरी इबरत दिलाने का सामान करें। नबियों का असल काम यह है, नबियों का असल काम किया कि दुनिया की मोहब्बत निकाल दे लोगों के दिलों से, कि ये मोहब्बत करने की चीज नहीं है, चूंकि इसने वफा करनी नहीं है। वह हलाल हा व हराम हा, और दुनिया के हलाल और हराम कौन से ज़रिए से कमा सकते हो, कौन से ज़रिए से नहीं कमा सकते, इसको बताएं। वमा अअद्दल्लाहु लिल्मुतीईन मिन्हुम, तवज्जो फरमाइए। और नतीजा क्या है? और ताकि नबी बताएं, लोग कहें कि हम हलाल हराम की क्यों परवाह करें, अगर हम दुनिया के इश्क में मुबतला हो जाए तो हमें क्या नुकसान होगा। तो फिर अंबिया का काम है कि वो बताएं, क्या बताएं, कि अल्लाह ने तुम में से इताअत गुजारों के लिए क्या अजर तैयार कर रखा है, तुम्हारी पोस्टिंग कहाँ होने वाली है। अलबत्त गलत जगह भी पोस्टिंग हो सकती है, गलत जगह भी तुम्हें लगाया जा सकता है, लेकिन एक बड़ी बेहतरीन जगह है जो अल्लाह ने अपने फर्मा बरदारों के लिए तैयार की हुई है। वमा अअद्दल्लाहु लिल्मुतीईन मिन्हुम, और अंबिया बताएं कि क्या अल्लाह ने तैयार कर रखा है अपनी मखलूकात में से मुतीईन के लिए, इताअत गुजारों के लिए, फर्मा बरदारों के लिए। वल उसात, और नाफरमानों के लिए, और वो दो जगह कौन सी है? मिन जन्नतिन व नारिन, एक जन्नत है और दूसरी आग है। व करामतिन व हवानिन, और एक जगह एहतराम ही एहतराम है और दूसरी जगह जिल्लत और रुसवाई के सिवा कुछ नहीं है, ताकि अंबिया ये दोनों इंतकाल की जगह जिन्नों और इंसानों को बता दें कि तुम्हारे लिए या ये है आगे या ये है, या जन्नत है या आग है, या एहतराम है या जिल्लत और रुसवाई है तुम्हारे लिए आखिरत में। इन दो के अलावा तीसरी जगह अल्लाह ने तुम्हारे लिए कोई नहीं रखी। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। अहमदुहू फरमाते हैं, अहमदहु इला नफ्सिही कमस्तहमद इला खल्क़िही, मैं हमतन मुतवज्जे होकर उसकी हम्द करता हूँ, यानी अपने पूरे वजूद के साथ उसकी हम्द करता हूँ, ऐसी हम्द जैसी उसने अपनी मखलूक से तलब की। यानी जिस तरह वो अपनी मखलूक को अपनी हम्द करते, अपनी तारीफ करते देखना चाहता है,
मैं पूरी तवज्जो के साथ, पूरे वजूद के साथ उसी तरह उस खालिक की हम्द करता हूँ। وَجَعَلَ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا وَلِكُلِّ قَدْرٍ أَجَلًا وَلِكُلِّ أَجَلٍ كِتَابًا। वो कि जिसने हर शय का एक अंदाज़ा मुकरर किया और हर अंदाज़े के लिए एक मुद्दत करार दी है और हर मुद्दत के लिए एक नविश्ता करार दिया है, यानी उसको फाइनली नोट कर दिया कि ये काम इससे आगे पीछे नहीं होगा, इस टाइम से ये बंदा इससे ज़्यादा ज़िंदा नहीं रहेगा, इसकी मोहलत इस दिन तमाम हो जाएगी, इससे ज़्यादा इसे मोहलत नहीं दी जाएगी। उस अल्लाह की मैं अपने पूरे वजूद के साथ हम्द करता हूँ। ये इसका पहला हिस्सा था इस खुतबे का, और इसका दूसरा हिस्सा कुरान करीम के बारे में। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि इंशाल्लाह अभी तो टाइम ख़त्म होने वाला है, जितने जुमले एक या दो या तीन आपको बता सकूं। आप देखें कि ये नहजुल बलागा है और खुतबा मनकूल है किस हस्ती से कि किसका कलाम है, अमीरुल मोमिनीन का। तो अमीरुल मोमिनीन कुरान मजीद की क्या तस्वीर हमारे सामने रखना चाहते हैं, असल में इस निगाह से आप देखें, यानी वो क्या चाहते हैं इन अल्फाज से कि कुरान को हम किस निगाह से देखें, क्या मकाम दे कुरान को, कुरान क्या कैसा नजर आए हमें। तो फरमाते हैं फल कुरान आमिरुन जाजिरुन, तो कुरान दो सिफात यहां बयान कर रहे हैं उसकी, पहली सिफत आमिर और दूसरी जाजिर। आमिर कहते हैं हुक्म देने वाले को, अम्र करने वाले को, और जाजिर इसका ऑपोजिट है, रोक देने वाले को। सूरह साफात में है ना, वस्साफात सफ्फन वज़ाजिरात ज़जरन, उन फरिश्तों की कसम कि जो सख्ती से रोक देते हैं, यानी जब अल्लाह उन्हें हुक्म दे दे कि तुमने अब ये काम नहीं होने देना तो फिर वो नरमी नहीं करते, सख्ती से रोक देते हैं। तो कुरान आमिर है और जाजिर है, क्या मतलब, यानी जब आप कुरान पढ़ोगे, मौला ये फरमा रहे तुम्हें दो चीज़ें मिलेंगी, कभी अल्लाह कह रहा होगा ये करना है तुम्हें, और कभी अल्लाह कह रहा होगा ये नहीं करना तुम्हें। हत्ता कि जो दास्तान भी बयान करेगा वो दास्तान भी कह रही होगी ये नहीं करना और ये करना है, क्योंकि वो दास्तान ये बता रही होगी कि जो पिछलों ने किया और अजाब का शिकार हुए, तुम कोई लाडली पार्टी नहीं होगी, तुम वो करो तो उस अंजाम का शिकार, अल्लाह का कानून है कि आगे मौला इसका इसी की वजाहत करेंगे। सबसे मेन पॉइंट इस खुतबे का वही है इंशाल्लाह कि जो आज तो खैर हम नहीं पहुंच सकेंगे, कल आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा, सबसे मेन पॉइंट कि कुरान की इंपॉर्टेंस वहां से कितनी ज्यादा पता चलती है हमें। तो चाहे दास्तान चल रही हो, असल में आमिरुन जाजिरुन, अमर करने वाला और रोकने वाला है कुरान। अगली सिफत फरमाया वसामितुन नातिकुन, आपने कुरान नातिक तो सुना हुआ है, कुरान नातिक किसका लकब है, अमीरुल मोमिनीन का जी। अलबत्ता तमाम आइम्मा, सबसे बढ़कर खुद रसूलुल्लाह कुरान नातिक है। कुरान नातिक का मतलब क्या, यानी वही बातें जो कुरान कहता है वो कहते हैं, और जो कुरान नहीं कहता वो ये नहीं कहते, उससे मना करते, इसलिए कुरान नातिक है। आमतौर पे हम सुनते हैं कि ये जो किताबी शक्ल में कुरान है ये कुरान सामित है और मौला कुरान नातिक है, लेकिन इस खुतबे में मौला क्या फरमा रहे हैं इसी कुरान के बारे में, सामित भी है नातिक भी है। वह सामितुन नातिकुन, सामित यानी समत स्वाद से अरबी जुबान में खामोशी को कहते हैं, इससे नातिक है बोलने को कहते हैं, खामोश है बोलता है,
क्या मतलब है इसका? इन दो सिफात को बिलाखिर एक बंदा बैठा हो, चुप करके बैठा हो, तो आप किसी से पूछें ये बोल रहा है या चुप करके बैठा, तो आप कहेंगे यार ये चुप करके बैठा हुआ है। वो आगे से कहेंगे ये चुप भी है और बोल रहा भी है, उसका क्या मतलब होगा? तवज्जो फरमाइए, कुरान का सामित होना इस एतबार से है कि जिस तरह इंसान, जिंदा इंसान बातचीत करते हैं, आवाज निकलती है, इस तरह बोलता नहीं है, लेकिन बोलता है। इसका क्या मतलब है? इसका माना यह है कि ये कुरान मजीद, इन दोनों सिफात को जम करके आपकी खिदमत में अर्ज़ कर लगाऊं कि कुरान मजीद हकीकत में उस ज़ात का कलाम है जो आलमीन से बेनियाज है, उसे किसी की ज़रूरत नहीं है, किसी की हेल्प की, कोई आके उसकी तन्हाई दूर करे, उसके वोट ज़्यादा हो जाए, किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं उसको। इन्नल्लाहा गनीयुन अनिल आलमीन, आलमीन से बेनियाज है। तो वो जात के जो आलमीन से बेनियाज है, ये उस जात का कलाम है। तो इसके अंदर भी वही सिफत पाई जाती है, और वो क्या है? वही सिफत जो अल्लाह में है। और अल्लाह की सिफत क्या है? कि अल्लाह फकत उसे तौफीक देता है जिसके अंदर अपनी तरफ रगबत पाता है, उसे तौफीक देता है अल्लाह। कुरान कहता है ना, ऐ रसूल आप जिसे चाहते हैं उसकी हिदायत नहीं कर सकते, बल्कि अल्लाह जिसे चाहता है उसकी हिदायत होती है। यानी अल्लाह ने जो कानून हिदायत का करार दिया है, जो रास्ता दिखाया है, उस रास्ते से आएगा तो अल्लाह इसको इस वादी में दाखिले की इजाजत दे देगा। लेकिन अगर वो बेरगबत है, वो नहीं आना चाहता इस तरफ, आप तड़प रहे हैं कि उसकी हिदायत हो जाए, आप नहीं कर सकते। आयत कुरान है। तो बिल्कुल यही मामला कुरान के साथ है। कुरान मजीद बात नहीं करता, कई कई साल अलमारियों में चुप करके पड़ा रहता है, मस्जिदों में चुप करके पड़ा रहता है, हत्ता के गर्द में अटा रहता है, चुप करके अपना दर्द अपने अंदर ही लेके। लेकिन अगर कोई आए इसके पास ये तलब लेकर कि मैं जानू कि ये क्या बात करता है, तो ये उसी से बात करता है। समझ रहे हैं? जो इसकी बात सुनना चाहे उसके लिए नातिक है, और जिसको इसकी बात सुनने से रगबत नहीं है, चाहे वो तिलावत ही करता रहे कुरान की, ये उससे बात नहीं करेगा, बात उसी से करेगा जिसके दिल में अपनी बात सुनने का शौक पाएगा। और जिनको शौक होता है वही समझने की कोशिश करते हैं, जिनको शौक नहीं होता वो सवाब के टोकरे ही भरते रहते हैं अरबियां पढ़ के। तो ये दो, और ये दूसरे फरामीन अहले बैत में ये बात बताई गई है कि ये कुरान बोलता नहीं है, इसे बुलवाना पड़ता है। ये कुरान जो है ना, समझ लें कि शाये है, हर किसी से जल्दी जल्दी फ्रैंक नहीं होता कि आते जाते को पकड़ के बात सुना रहा, ऐसा नहीं है, चुप रहता है। ऐसा नहीं है कि ये चुप है तो बोलता ही नहीं है, बोलता है, लेकिन ये बोलता उसके साथ है जो इससे ज़रा दोस्ती करे, इसके पास बैठे, तो जब इसको थोड़ा ट्रस्ट होता है ना कि मेरी बात सुनेगा, ये इंटरेस्ट रखता है मेरी बात, उससे बात करता है, हर एक से बात। आप यकीन करें कितने लोग हैं जो इस वक्त, जिनकी दीनी तरबियत ही ऐसी हुई है, वो अपनी जगह पे अरबी पढ़ना इंपॉर्टेंट है, याद रखिए, लेकिन अरबी पढ़ते जा रहे हैं पढ़ते जा रहे हैं, जिस लिए कुरान उतरा है उसकी तरफ तवज्जो नहीं है, तो कुरान भी उनसे बात नहीं करता। अब यहां से समझे कुरान के बात करने से क्या मुराद है। और ये कुरान का बात करना, कुरान का बात करना नहीं है, ये असल में तो अल्लाह का बात करना है। अल्लाह हर एक से बात नहीं करता, अल्लाह उसी से बात करता है जो उससे बात करने के लिए रगबत रखता है। आप रिवायत सुनते हैं, ये रिवायत में ये भी नकल हुआ है, मौला अली अलैहिस्सलाम से ये रिवायत मनकूल है कि जब मेरा जी चाहता है कि अल्लाह मुझसे बात करे, तो क्या करता हूं मैं? कुरान मजीद खोलता हूं।
और जब मैं चाहता हूँ मैं अल्लाह से बात करूँ तो मैं मेहराब इबादत में खड़ा होता हूँ। नमाज मेराज मोमिन है, नमाज मुझे उरूज करवाती है। अल्लाह से मैं कह रहा होता हूँ इय्याका नअबुदु, डायरेक्ट बात करो तुम अल्लाह से, मैं इहदिना हमारी हिदायत कर तू, डायरेक्ट बात करो तू। जब मैंने अल्लाह से बात करनी होती है तो मैं नमाज के मेहराब में खड़ा होता हूँ, और जब मैं चाहता हूँ अल्लाह मुझसे कलाम करे तो फिर मैं अल्लाह की किताब को खोल लेता हूँ। तो ये उसी से बात करता है जो इससे बात, इसकी बात सुनने की तरफ रगबत और शौक़। अगर तुम्हें शौक़ कोई नहीं तो अल्लाह को फिर तुमसे ज़्यादा शौक़ कोई नहीं, अल्लाह को तो ज़रूरत ही नहीं है। वसामितुन नातिकुन, ये ऐसा खामोश है जो बोलता भी है, सामित है नातिक भी, लेकिन हर एक के लिए नातिक नहीं है। उसी के लिए नातिक है जो इसके नुत्क को सुनने की तरफ रगबत रखता हो और शौक रखता हो। हुज्जतुल्लाह अला खल्क, अपनी मखलूक पर, अल्लाह की मखलूक पर अल्लाह की हुज्जत है। यहाँ पे हम तमाम कर रहे हैं, वक्त चूँकि हो चुका तो इंशाल्लाह कल हमारी यही कोशिश होगी कि पूरे हम इसको 4 बजे शुरू कर दें ताकि 5 बजे इख्तिताम किया जा सके। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह का कलाम कुरान मजीद और उसके साथ साथ अल्लाह के नबी के फरामीन और ये नहजुल बलागा के जो बड़ी आसानी से आज हमारी दस्तरस में है और हम इसे पढ़ सकते हैं और सुन सकते हैं, परवरदिगार आलम इन ख़जानों की तरफ और इन हिकमतों की तरफ तवज्जो करने की, और जो ये अपनी खामोशी की ज़ुबान में हमसे कहना चाहती हैं उससे सुनने की अल्लाह तबारक व तआला हम सब को तौफीक अता फ़रमाए। पर मोहम्मद व आले मोहम्मद सलवात।